English. Open your English book. Page number 3. We will be B. B की sound B. Burger. B burger. B burger. B bat. B bat. B bat. B bandage. B bandage. B bandage. B burger. B bat. B bandage. B burger. B burger. B burger. B bat. B bat. B bat. B bandage. B bandage. B bandage. सब बच्चे साथ रीड करें. B burger. B burger. B burger. B bat. B bat. B bat. B bandage. B bandage. B bandage. अब सारे बच्चे राइटिंग करेंगे मेरे साथ. ब लिखेंगे, डॉट पे फिर पेंसिल रखें, नीचे लाइन बनाएं से ब. राइट दी ब. इसी तरह आपने ये सारा काम करना है. अब हम एक्टिविटी करेंगे. विच थिंग इज यूज टू प्ले क्रिकेट? बैट. विच थिंग इज यूज टू प्ले टू क्रिकेट? बैट. मैच ब विद करेक्ट पिक्चर्स. ब बर्गर. ब बटरफ्लाई. ब बैग. फाइंड दी थिंग्स विच बिगेन विद ब. उन्होंने बोला जो ब के साथ पिक्चर्स हैं वो फाइंड करनी है, जैसे बलून, बैट, बॉल, बटरफ्लाई, बुक, बस. वर्कबुक का हम काम करेंगे. इंग्लिश की वर्कबुक ओपन. ब लिखेंगे, डॉट पे पेंसिल रखेंगे, ब. डॉट पे पेंसिल सीधा, फिर इसको ऐसे ब. ये डॉट को सीधा लाइन में 3 लाइनों में, फिर दरमियान में 2 लाइनों में ऐसे ब. इसी तरह आपने सारा काम करना है और अब काम करके अपनी मामा को चेक करवाना है. ओके, अल्लाह हाफिज़.